इसी चीज का तो इंतजार था भाई। तुम्हारा ना मेरे ख्याल से वो चल रहा है शो। हाँ। लंबा खींचे जा रहा है सुन साथिया की तरह। सो गाइस वेलकम बैक टू दी चैनल। एक नए फ्रेश ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है। तो अभी हम हैं समी भाई के घर पे और यहाँ से हम निकल रहे हैं ड्राइव पे, जो कि बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत रहने वाली है। और अभी चल रही है यहाँ पे लाइव स्नोफॉल, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। ये देखो पूरी जैकेट पे स्नोफ्लेक्स ही स्नोफ्लेक्स। तो बिना किसी देरी के निकलते हैं यहाँ से और गाड़ी हो चुकी है हमारी फुल पैक। तो प्रमोशन हम कुछ रास्ते में ऐसे करने वाले हैं अपनी मर्चेंडाइज की कुशन के। क्यों समी भाई? बिल्कुल ऑल सेट। फिरेन मेरा फेरन चोर है भाई। इसने पहले शाहिद भाई की जैकेट ली और मेरी और समी भाई की फिरेन ले ली। मेरा कुछ लेना बाकी है। गाड़ी। अरे यार मैंने बहुत अच्छी सुबह एक रील डाली थी, नहीं देखी तो इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, यहाँ पे आ रहा होगा @BTLX। फॉलो लाइक शेयर। तो अभी हम चल रहे हैं ड्राइव पे। तो आज मजा आने वाला है बीडू। तो हमारे सफर के साथी मुस्तकीम, समी भाई, शाहिद भाई। तो चले जो बर्फ पड़े पड़ने दो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाहिगुरु मेहर करे। अभी आप बाहर का व्यू देख रहे होंगे, क्या मंजर है बाहर का। इतना एक्सट्रीम हमने नहीं सोचा था कि आज ही हो जाएगा, सोचा था बट कुछ दिनों बाद। हाँ। बहुत तेज स्नोफॉल हो रही है। अभी लगता नहीं कि स्नो चेंज की हमें ज़रूरत पड़ेगी। और कुछ देर पहले तक ये रोड था, अब ये रोड नहीं रहा, ये पूरा बर्फ़ से भर चुका है। ऐसा लग रहा है पता नहीं किसी ने फ्रीज़र खोल दिया और सारी बाहर बर्फ़ जम गई हो। तो आप सब बताना कमेंट सेक्शन में कि कैसा आपको लग रहा है। वैसे भाई हम आज कहाँ जाने वाले? जाएंगे पहलगाम हम जा रहे हैं और अनंतनाग वाली अभी हम रोड पे हैं। तो देखते हैं कब हम पहलगाम पहुंचेंगे। अभी बज रहे हैं 4:24। तो सो फार एवरीथिंग इज गोइंग ग्रेट। सलीम जी कैसा लग रहा है आपको? कुछ नहीं भाई, बढ़िया लग रहा है स्नोफॉल एक्सपीरियंस कर। इतना कर लो, सब्सक्राइब करके रख लो। अबे इधर ही टेंट लगा देते हैं। सो गाइस अभी हम रुके थे फ्यूल भरवाने। भैया कौन सी जगह है ये? संगम। आपको कैसा लगता है यहाँ पर रह के, इतनी बर्फ में, इतनी खूबसूरत जगह में? अच्छा तो ना? लगता है। जन्नत यहीं पे है। जन्नत यही है। तो हम ही हस्तो। तो अभी भरवाते हैं फ्यूल और अभी बज चुके हैं 4:30-5। तो हमें ये नहीं पता कि कैंपिंग वाली लोकेशन पे आज हम पहुंचेंगे या नहीं। तो एक बार आप फ्रंट का व्यू देखो, तो ऐसी लग रही है हमारी कुछ कार। तो CBC बड़ा जाम चल रहे थे ना टायर। और भाई अभी और आगे क्या चलेगा।
समझ गया कि ये यूट्यूबर है। लाइक एंड सब्सक्राइब। तो भैया ने पूरी लाइटें वाइटें चला दी ताकि हमारे वीडियो में पूरा माहौल बने रहे। बॉन्ड राइड सब्सक्राइब कर लो। संगम संगम। क्या हमने इतना एक्सट्रीम सोचा था? अलास्का इतना किसने सोचा था? तो रुको जरा, सब्र करो। बढ़िया। जो मैंने ला था वो इसी में। लक्ष्य, हाँ जी सर, क्या हालचाल? बहुत बढ़िया। तो ये है हमारा छोटा सा ब्लॉगिंग सेटअप गोप्रो का। अगर आप बर्फ देख सकते हो, काफी है। वाओ, शॉप वाटर स्टोर है। चलो चलो बस पीछे वाले में लगा। उस क्रॉस में लगा दो। ये मोइन भाई को मैं फोटो भेज रहा हूँ। हाँ, चढ़ जाओ गाड़ी में एक एक करके। तो अभी लगा हुआ है बाहर जाम और यहाँ चल रहा है स्नैक ब्रेक। हल्दीराम पंजाबी तड़का। भाई बहुत मजा। स्नो चेंज लगा ली, बस आप मजा नहीं लगे। देख रहे हो ना मारुति वालों। तो गाइस अभी हम पहुंच चुके हैं अनंतनाग और यहाँ से लगभग पहलगाम है 40 किलोमीटर और हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। तो अभी हम यहाँ पे खा रहे हैं। क्या बोल- वाह वाह, कश्मीरी होकर भी कभी ऐसा एक्सपीरियंस नहीं किया। काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्टीज फेस करी हमने हाईवे पे, जैसे कि आपने देखा गोप्रो लेके मुस्तकीम, कभी मैं, कभी समी, कभी शाहिद भाई। तो अभी हम यहाँ से निकल रहे हैं पहलगाम, जो कि 40 to 45 किलोमीटर्स का डिस्टेंस है। तो सोचा कि ये पार्ट यहीं तक का रखते हैं और जो नेक्स्ट पार्ट कैंपिंग करेंगे वो वहाँ पे जाके स्टार्ट करेंगे। तो मिलते हैं आप सभी लोगों को नेक्स्ट पार्ट में। सो टिल देन ड्राइव सेफ, दिस इज बॉर्न टू राइड, साइनिंग ऑफ। टिल देन बाय बाय। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पे तो करो सब्सक्राइब और जो बेल आइकन दबा दो ताकि जब भी हमारा नया वीडियो है तो आप सभी लोगों को नोटिफिकेशन आ जाए। टिल देन बाय, खुदा हाफिज। बेशंखो।